एंड नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। माफ़ी चाहता हूँ, बहुत टाइम बाद मैंने वीडियो शूट करी है और आज मैं बताता हूँ मैं आपको कि सैमसंग M30s के न्यू अपडेट्स के साथ क्या क्या प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ सकती है और क्या नहीं। मैं बताता हूँ, मेरे फ़ोन में भी अभी एक न्यू अपडेट आया था, तो चलिए देखते हैं। अभी इसमें आपको दिखाता हूँ। हमारे जो सैमसंग M30s है, इसके अंदर अभी जो अपडेट आया है वो U2 का है। पहले इसमें U1 था, यहाँ पे आप स्क्रीन पे देख भी पा रहे होंगे। पहले यहाँ पे U1 था, तो ये रोल बैक नहीं होगा, रोल बैक करना भी मत, अदरवाइज़ आपका फ़ोन ब्रेक हो जाएगा। U2 की बाइनरी इसके अंदर आ चुकी है। तो इस वाले में प्रॉब्लम क्या है कि हमारा जो पहले साउंड था जितना, उससे काफ़ी ज़्यादा कम साउंड हो चुका है ये अपडेट जो मैं आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पे। अभी क्या है कि इसमें साउंड जो है हमारे मेन स्पीकर का वो काफ़ी ज़्यादा कम हो चुका है, मेरी सोच से भी परे है कि मैंने, अब मुझे पछतावा हो रहा है यार कि मैंने ये अपडेट क्यों करा। और इसमें बताया गया था कि कैमरे में इम्प्रूवमेंट होगा, ये ऐसा होगा वैसा होगा इस अपडेट के साथ में, बट ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। और सेम इसमें वही है, फ्रंट फेसिंग कैमरा जैसा था वैसा ही है, कुछ भी इसके अंदर एक्स्ट्रा कुछ करके दिया नहीं है इन लोगों ने। लेकिन ये है कि इस फ़ोन की साउंड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा बेकार हो चुकी है और वो कम हो चुकी है। सो मुझे लगा कि आप लोगों के साथ शेयर करना चाहिए, डेट्स वाई मैंने ये आपके साथ शेयर किया। प्लीज़, अगर आप इसको अपडेट करते हैं सिक्योरिटी रीज़न के लिए तो काफ़ी अच्छा रहेगा, क्योंकि इसमें पैच लेवल नवंबर 1 नवंबर का है। आई थिंक पीछे वाला मैंने देखा नहीं है कितना था सिक्योरिटी पैच उसका। लेकिन अभी जो हमारे को ये अपडेट मिला है, इसके अंदर आपको साउंड के लिए मैं क्लियरली मेंशन कर रहा हूँ आपको कि साउंड इसमें आपको बहुत ही ज़्यादा कम मिलेगा स्पीकर में। उस चीज़ को देख के आप अपडेट कर लीजिए। वैसे अपडेट करना बेटर रहता है, लेकिन अगर जो बंदे स्पीकर ऑन करके साउंड सुनते हैं, या फिर मतलब जिनको गेमिंग में ज़्यादा मतलब इंटरेस्ट है, जो स्पीकर पे अपना साउंड सुनना चाहते हैं, तो उसके लिए यार ये अपडेट नहीं है। आप थोड़ा वेट करें और इससे दूसरा अपडेट आ जाए, उसके लिए आप वेट करें, उसके बाद ही ये अपडेट करके फिर दूसरा करें, या फिर उसी को आप कर सकते हैं डायरेक्टली जो अपडेट आएगा लेटेस्ट में। भी आप वेट कर लो। इसमें जो इसका सैमसंग वन का यूआई है, वो भी इसमें 2.0 आएगा दिसंबर ख़त्म होते होते। उसके हो सकता है उसके साथ साथ एक और हमारे को उससे पहले एक और हमें अपडेट मिल जाए। प्लीज़ आप देख के इसे अपडेट करिए। इसमें थोड़ी प्रॉब्लम है इस अपडेट में साउंड से रिगार्डिंग। ठीक है दोस्तों, आई होप आपको मेरी इन्फॉर्मेशन थोड़ी हेल्पफुल लगी होगी। प्लीज़ आप कमेंट्स करके बताएं कि आपको ये एप्लीकेशन, सॉरी, ये अपडेट कैसी लगी। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। थैंक यू।